आजा, हो गया, बहुत देर होगी अब, निकल जा। मेरे को लग रही है ठंड। मैं जैकेट पहन के नहीं आऊंगी, मैं अंदर चली जाऊंगी। हाँ, स्टूल पे क्या ठंड नहीं लगती। आजा। नहीं बैठूंगी मैं, ओपली वाली पड़ी, मेरे को ठंड लग रही है बहुत ज़्यादा। हाँ, थोड़ी देर बाद निकलेंगे। आ जाओ, आ जाओ। हाँ, ठंड लग रही है मेरे को, इसको बंद कर दे, फोल्ड कर दे। काफ़ी हो गया, अब बाद में।